1997 में रिकॉर्ड हुई वो आवाज़ जिसे द ब्लॉब कहा गया। दुनिया भर के साइंटिस्ट उसे लेकर हैरान थे। लंबी रिसर्च के बाद ये पता चला कि ये आवाज़ किसी मॉन्स्टर की नहीं थी। दरअसल अंटार्कटिका के पास बर्फ़ के बड़े बड़े ग्लेशियर्स टूटकर समंदर में गिर रहे थे। उनकी गिरने की गूंज इतनी पावरफुल थी कि माइक्रोफोन्स ने उसे एक मिस्टीरियस क्रिएचर की साउंड समझ ली। ब्लॉब का राज तो समझ आ गया, लेकिन समंदर के अंदर और कितने राज छुपे हुए हैं, ये आज भी एक मिस्ट्री है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक और ऐसी मिस्ट्री बताऊंगी, इसलिए वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरे अकाउंट को फॉलो करो ताकि आपसे कोई मिस्ट्री मिस ना हो।